एक एरर आ रहा है। इसके ये 4 सिलेंडर इंजन है और ये लास्ट वाला काम नहीं कर रहा। ठीक है, इसके लिए हमने इसका कोयल चेक की है। कोयल जो स्पार्क वगैरह पैदा कर रही थी बेहतरीन तरीके से, स्पार्क आ रहा था। प्लग चेक किया है तो प्लग हमने रिप्लेस किया है, प्लग भी ख़राब था, वो भी अल्हम्दुलिल्लाह ओके हो गया। उसके बाद इसके इंजेक्टर में इशू आ रहा है, अभी हमने ये खोला है तो ठीक है। इसमें मिसिंग बहुत ज़्यादा थी, या तो इसका इंजेक्टर शॉर्ट है या इसका ECU में प्रॉब्लम है। तो इंशाल्लाह आपको इस वीडियो में फॉल्ट क्लियर करके चेक करवाएंगे और इससे पहले जो है मिसिंग कर रही थी वो भी एक दफ़ा आपको चेक करवाएंगे। ये इसका मैन्युफ्यूल हमने खोला है तो इसको हम फिट करेंगे। तो फिट करने के बाद आपको ये चेक करवाते हैं। ठीक है, ये इसका इंटीरियर है। इसमें जब हमने स्कैनर लगाया था तो मिस फायर का भी कोड आ रहा था। ठीक है, उससे हमें क्लियर हो गया कि इसका इंजेक्टर में इशू है या फिर इसकी ECU में इशू प्रॉब्लम है। तो कॉइल एक हमने इसकी चेंज की थी, कॉइल वगैरह भी इसकी ख़राब थी। तो ये इसका मैन्युफ्यूल है। इसके इंजेक्टरों की ये लोकेशन होती है। ठीक है, 1 2 3 और 4। ठीक है, थोड़ा सा टफ तरीके से ये खुलता है। ये इसकी फ्लैपें हैं, ये फ्लैपों का एक्चुएटर लगा हुआ है। ठीक है, ये इसको ऑपरेट करवाता है फ्लैपों को। ठीक है, अपनी टाइम पर। और इसके बाद ये देखिए, ये इसके इंजेक्टर लगे हुए हैं। 1 2 3 और 4 नंबर ये इसमें प्रॉब्लम है। अभी हम इसको उठा के एक पे लेके आएंगे और फिर मिसिंग चेक करेंगे। उसके बाद क्लियर हो जाएगा कि हमारा इंजेक्टर ख़राब है या कंप्यूटर में प्रॉब्लम है। ठीक है, तो वीडियो में ये जो पार्ट 1 बनने वाला है, इसमें जो पार्ट 2 होगा उसमें इंशाल्लाह आपके साथ वो जो ट्रबल है वो भी शेयर करेंगे, जो इसमें मसला मसाइल आ रहा है। और फ़िलहाल तो अभी हम ये 4 नंबर सिलेंडर इसमें इसका काम नहीं कर रहा। अभी हम 4 का इंजेक्टर उठा के एक पे डालेंगे, फिर चेक करेंगे। अगर एक ने काम नहीं किया इट्स मीन्स कि ये जो है ना क्या उसका नाम है, इंजेक्टर शॉर्ट है या फिर कंप्यूटर वगैरह का प्रॉब्लम है। और ये इसका ग्रिप होता है, इसका ये ग्रिप है इंजेक्टरों का। ठीक है, इसी में 4 इंजेक्टरों की वायरिंग जाती है। 2 ये होती है और 2 पे स्लीप चढ़ी होती है, ये यहाँ तक आती है। ठीक है, उसके बाद दीगर सेंसरों की तारें गुजरती हुई मैन्युफ्यूल तक आती हैं। ठीक है, ये इसका मैन्युफ्यूल है। ये बोर्ड। अच्छा, ये इसका कंप्यूटर है। ठीक है, ये जो कुप्पी लगी हुई है ना, इसके ऊपर ये एक सेंसर लगा हुआ है। ये फ्लैपों को ऑपरेट कराता है। इसके अंदर एक फ्लैपें होती हैं, उनको ऑपरेट करवाता है और ये फ्लैपों की पोजीशन बताती है कि किस पोजीशन पे फ्लैपें जो है ना स्टैंड बाय हो रही हैं। ठीक है, खड़ी हैं किस किस पोजीशन पे, उसकी वैल्यू बताता है। ठीक है, और ये रेगुलेटर है। और थ्रॉटल के साथ ये जो पाइप है ना, ये पुर्जवाल का है। ठीक है, ये पुर्जवाल इसका लगा हुआ है। ये इसका पुर्जवाल है, ये इसका पुर्जवाल है। ठीक है, और ये इसका मैप सेंसर है। अच्छा, इसमें BTEC 2 आते हैं, एक इस तरफ से है डबल के वाले ना, और एक मुखालिफ साइड पे लगा हुआ है। इसकी वायरिंग इधर पड़ी हुई है, अभी मैं दिखाता हूँ आपको। ये इसकी वायरिंग है। ब्लू कलर की वायर 2 पे लगी हुई है, एक कलर पे ब्लैक की लगी हुई है। ये इसकी थ्रॉटल बॉडी है कॉन्टिनेंटल की। ठीक है, ये इसकी गैलरी है, इंजेक्टर गैलरी है।
क्योंकि इसमें एक ये सेंसर लगा होता है इस तरीके से ये, और एक ये सेंसर इसका लगा हुआ है। उसके बाद दो ये फ्लैपों का है। ये एक वाल जो है ना, ये इस इधर लगा हुआ वाल, ये यहाँ से होते हुए क्रॉसिंग करके ऊपर की तरफ जाता है। ये GDI इंजेक्टर लगे हुए हैं सारे, ठीक है। तो ये इंजेक्टरों की लोकेशन है। ये इंजेक्टर है। चलो ये हाँ था करोगा। ये इनके ग्रिप हैं, इधर लगेंगे इंजेक्टर वगैरह, इंजेक्टर फिक्स होंगे। इधर ऑयल लगा है इस जगह पे। हाँ। अच्छा ना ये पहले पीछे कर, ये इसका लॉक होता है छोटा सा पीले कलर का। ये जब पीछे आएगा तो फिर ये प्रेस करने से बाहर आ जाएगा। थोड़ा सा और बोलो। हाँ ये चीज़ भाई, ये थोड़ा तो मिला है ना ना, यही चीज़ें हैं जो पड़ी हुई है। थोड़ा सा कॉपी किया यार। इंजेक्टर चेंज कर दिया। और तो कहना है, और तो एल्फी लगी खड़ी, और तो कहना है और तो दे। हां दे पहले एनी कदम ये होगी धड़े। अच्छा लूज है, वहाँ गिर जाते थे आगे से। और एल्फी लगी खड़ी थी, मर्जी हला ओए। और चेक कर हला देख लगे खड़ा एल्फी ला छोड़ी। सही है सही लगा ना। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। थर्ड बॉडी खोल, ये फिट हो गया। थर्ड बॉडी खोल ली तो फिर लगा देगा नीचे से टाइट करके। हाँ खोल। बहुत ही मसला है। चलो वो एल गोटी ले लेंगे, वो अभी तो वर्कशॉप खुल गई है। एक काम करो इरफान, इसको उठा लेता, इसको नीचे करता और इसको ऊपर उठाता, फिर लगा ऐसे बिठाता। ये फिटिंग करने के बाद अब हम इंशाल्लाह इसको स्टार्ट करते हैं, इसकी मिसिंग चेक करते हैं। चलो स्टार्ट करो। अभी भी मिसिंग है। चार वाला काम नहीं कर रहा। कर दिया नहीं काम करेगा, काम कर देगा। रुको यार बंद करें। हाँ ये स्कैनर लगाओ, स्कैनर लगाओ। बंद करने को ना। तो दोस्तों फाइनली हमने इसका हेड ओपन कर लिया है।
क्योंकि इसके वॉल में प्रॉब्लम है और वॉल वगैरह खराबियाँ जो है वो फेस करेगा और उसकी सेटिंग करेगा, प्रॉपर एडजस्टमेंट करके वो हेड देगा। उसके बाद हम हेड की सफाई करके इसकी फ़िटिंग करेंगे। फ़िटिंग करने के बाद फिर आपको दोबारा चेक करवाएंगे। ये इसकी टाइमिंग है, डबल केम है इसकी, तो डबल साइड जो है ना इसके चेन है। ये इसका ऑयल कूलर है और इसी सामने लगा हुआ है। ये इसकी टर्बो की साइड है, टर्बो साइड है। ये इसकी टर्बो की मोटर है, एक्चुएटर है। तो एक्चुएटर के साथ ये जहाँ से टर्बो के लिए ऑयल जाता है ताकि लुब्रिकेंट वगैरह पैदा हो, और बकाया इसकी टाइमिंग वगैरह हमने देख ली है, ऑलरेडी देख चुके हैं, और इस निशानी पॉइंट पे लगा ली है, मेन पॉइंट पे टाइमिंग है। और ये हमारा अदर पार्ट्स पड़े हुए हैं, ये इंग्लैंड वगैरह पड़ा है, इसकी हमने फ़िटिंग इधर ही करेंगे। और उसके बाद ये ऊपर वाला हेड का कवर है, तो केमें शेमें सारी पड़ी हुई हैं। अब हम इसकी बेहतरीन सफाई करेंगे। इनकी सफाई करने के बाद खरादिये से जैसे ही हेड आएगा उसके खरादिया आज हमें 12 बजे 12 के लगभग वो हमें दे गया है हेड। अब हम इसकी इधर ही बैठे फ़िटिंग करेंगे। तो फिटिंग करने के बाद आप और ये देखें फ़िटिंग इसके लिए, इसकी थोड़ी फिटिंग टफ है। अगर इंग्लैंड हम इंजन के ऊपर ही लगा के फिट करते हैं तो मुश्किल हो जाता है। ठीक है, अब हमने बाहरी हेड के साथ इसको फिक्स करेंगे। फिर और दोस्तों ये फाइनली हमारा हेड आ चुका है फेस हो के, तो अब हम इसको फिट करेंगे। इसके इन्होंने सीलों का इशू था, चारों का, नट बोल्ट वगैरह 4 नंबर का ज़्यादा था, लेकिन रखे हुए हैं। उसके बाद बाकी भी हमने इसको क्लियर करवा दिए। ठीक है, अभी ये हमारा मैकेनिक इसको फिट करेगा। आप देखें और एंजॉय करें। ठीक है, काम सारा साफ़ सुथरा हुआ है, सफाई से इसने काम किया है। बस ये प्लेट एक वॉश होने वाली है और बाकी ये चीज़ें देख रहा है। बेहतरीन तरीके से इसने इसको सर्विस किया हुआ है, फिक्सिंग की हुई है, सीलों की फिक्सिंग की हुई है, वालों की फिक्सिंग की हुई है। पूरे 9-10 बजे गेट बंद किया कर दिया करना। ठीक है, 8 बजे हाँ तो जैसे टाइम जो खासाड़ू भी और तो ये दोस्तों हमारा मिस्त्री लगा हुआ है, आ चुका है। ये अब जो हेड है उसको फेस कर रहा है मैनुअली तरीके से। फेस करने के बाद हम इससे फिटिंग करेंगे। इसको फेस करना होता है ताकि पानी वगैरह से बाद का कचरा वगैरह बना होता है, डस्ट होती है, कचरा होता है, उसके बाद काफ़ी ऐसी चीज़ें होती हैं। ये सफाई हो रही है जी बेहतरीन तरीके से। तो जो कचरा वगैरह वो कहाँ फेंका हुआ है? वो निकाल ली। अंदर कपड़ा डाला हुआ था। हाँ सेलेक्ट किधर है? कम जाए वाला जो सारा सारा पकोड़े अवे चले गए मोहन। और चले गया अभी। जलेबी
ये तो क्या चीज़ है यार? ये हमदर्द घुट्टी यार, ये टैपेट है, टैपेट। वेलकम हमारा कदा हो रहे हैं बस बस ट्रेलर शुरू ही नहीं। माम पता वाले नुमान ना अठी रचा 10 पर वाला के क्या काम तफ्ती रचा। दस गुटी और राड इधर मत करे, 10 गुटी और राड रहा हुआ और 10 बूटी। कोलो बड़ी की घट राड रहा हुआ टाइमी राड। अल्हम्दुलिल्लाह हमारा इंजन मुकम्मल फिटिंग के बाद स्टार्ट पोजीशन में है, ज़ीरो मिसिंग के साथ। ये सेंसर की तरफ से थोड़ी सी आवाज़ आ रही है, ये थोड़ा टाइट होने वाला है, लूज़ में पड़ा हुआ है। अल्हम्दुलिल्लाह बेहतरीन काम हो गया है। तो अपने भाई को इजाज़त दें, इंशाल्लाह मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तो दोस्तों, अगर आपके साथ किसी भी किस्म का मसला हो तो आप MW ऑटो फिक्सर पे कमेंट्स करें, और आपने किसी भी किस्म का काम कराना हो तो हम हाजिर हैं।